हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज आपको हम बजाज के 1200 एनएम की अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं। आप लोग लास्ट तक बने रहें।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको एक पंखे का डायना आपको सेट करके यहाँ पे दिखा दिए हैं। ऐसे आप तीनों सेट कर सकते हैं। थैंक यू।